हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को DSSB 44/21 का टाइपिंग टेस्ट के बारे में कुछ बताऊंगा, क्योंकि मैं पहले टाइपिंग दे चुका हूं। DSSB का 13/20 का मैं दिया था। देखिए, उसका ही एडमिट कार्ड है, वहीं पे पड़ता है DSSB कोई भी टाइपिंग टेस्ट भाई परमानेंट इंस्टीट्यूट में। तो मैं आज बताऊंगा कि कैसा रहा मेरा अनुभव। पहले देख लीजिए, ये मेरा मार्क्स कितना था 13/20 में। देखिए 150.87 था। लास्ट में मेरिट से मैं बाहर हो गया था। टाइपिंग तो क्वालिफाई हो गया था, लेकिन मेरिट से बाहर हो गया था। 155 चला गया था अनरिजर्व्ड का। और ये मैं 44/21 भी क्वालिफाई किया हूँ, लेकिन उससे भी बुरा मार्क्स है, क्योंकि 147 गया है और मेरा 148.74 गया है। तो 1 मार्क्स का डिफरेंस है, इससे कुछ होने वाला नहीं है। इसमें तो मेरा कुछ 6 नंबर का डिफरेंस था, तो कुछ चांस बन रहा था, लेकिन इसमें कुछ अच्छा मार्क्स नहीं है। तो देखिए, मैं बताता हूँ आपको कैसे टाइपिंग हो वहाँ पे। तो वहाँ पे रिपोर्टिंग टाइम 10 बजे का दिया हुआ था, तो मैं 9:30 में चला गया था। बाहर बैग रखने का भी सुविधा वो वहाँ पे थी। 20-20 रुपये लेकर रख रहा था। तो वहाँ पे फिर अंदर गए तो सब चेकिंग हुआ। चेकिंग करने के बाद एक रूम में हम लोगों को भेजा गया। जगह जगह पे गाइड करने वाले थे कि हाँ, इधर जाना है, उधर जाना है। फिर रूम में पहुँच गए हम लोग। वहाँ पे पहले से ऑफिसर बैठे हुए थे और पहले से कैंडिडेट्स भी सब बैठे हुए थे। तो वहाँ पे ऑफिसर जो 4-5 ऑफिसर थे। एक थे जो अटेंडेंस लगवा रहे थे, एक थे जो वो आपका एडमिट कार्ड और वो सब चेक कर रहे थे, और एक आपका फ़ोटो ले रहे थे, और एक थे जो कि आपसे वो पूछ रहे थे कि कौन से लैंग्वेज में आप टाइप करना चाहते हैं, हिंदी या इंग्लिश। जो लेडीज़ थे वो पूछ रही थी। तो ये 4 चीज़ें पूछी जा रही थी वहीं पे। ये पूछने के बाद वहाँ पे 5-10 मिनट वेट करने के बाद हम लोगों को वो बोले कि तुम लोग इधर जाना है। तो हम लोग गए उधर। फिर उधर जो था उधर गए, तो वो लोग हम लोग को टाइपिंग हॉल में ले गए, जहाँ पे बहुत सारे कंप्यूटर लगे हुए थे। टाइपिंग भी पूरा था, बढ़िया बढ़िया कीबोर्ड था। तो हम लोग वहाँ पे बैठे। 5-10 मिनट बैठने के बाद हम लोग को एक सीट दिया। वहाँ पे लिखा हुआ था नेम, रोल नंबर, कैटेगरी ऐसे, और उस सीट में डैश डैश लिखा हुआ था। सब सीट एक सेम जैसा एक जैसा था, और उसको बोला गया कि उसको अपने कंप्यूटर में डेस्कटॉप में टाइप करो। नेम लिख के उसमें अपना नाम भी लिखना है, रोल नंबर लिख के अपना रोल नंबर भी लिखना है, कैटेगरी लिख के कैटेगरी भी लिखना है। ऐसे बोले लिखने के लिए। तो हम लोग लिख दिए सब लोग। फिर 5-10 मिनट के बाद वो लोग एक सीट हम लोगों को दिए। सीट जो था उसमें हर एक सीट में 1950 वर्ड समथिंग ऐसे लिखा हुआ था। और हर एक लाइन के बाद, लाइन के बाद उसमें लिखा हुआ था कि कितना वर्ड्स इसमें आ रहे हैं। और लास्ट में जाके लास्ट लाइन में 1950 समथिंग इस तरह लिखा हुआ था, इतना वर्ड्स है। ऐसे तो 30 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से 10 मिनट में आपको 1500 वर्ड आप टाइप कर देंगे, तो ऐसे वो वैलिड होगा। मतलब आप क्वालिफाई करने के लिए काफ़ी है वो। लेकिन उतना कोई लड़के तो ऐसे थे कि वो पूरा टाइप करके फिर दोबारा से भी टाइप कर रहे थे। तो ऐसा था। हाँ, शुरू में वो लोग इंस्ट्रक्ट कुछ करते हैं कि आपको ये पैराग्राफ इसमें कैसा दिया हुआ, ऐसे वो पूछते हैं कि कोई कन्फ्यूज़न हो तो बता दीजिए अभी, नहीं तो बीच में कि कोई बोलेगा तो उसको उठाकर भगा देंगे एग्ज़ाम हॉल से। तो सब लोग पूछ लिए। ये भी बताया कि हाँ, कि आप जब ये कर देंगे, पैराग्राफ ख़त्म कर देंगे, तो एक स्पेस दे के आप फिर से पैराग्राफ चेंज करके दूसरा स्टार्टिंग से टाइप कर सकते हैं। तो हम लोग टाइप करना स्टार्ट किए। 10 मिनट पूरा हुआ तो टाइम स्टॉप। फिर टाइम स्टॉप करवाने के बाद वो बोला कि आप अपने अपने सीट को यहाँ पे जमा कर दो। तो वो सीट हम लोग सबमिट कर दिए, और फिर 5-10 मिनट के बाद बोले कि तुम लोग अब जाओ बाहर। तो फिर वहाँ से हम लोग निकले सीधे घर। तो इसमें मेरे को बोलना ये है कि आप लोग मेरे एक्सपीरियंस से क्या सीख सकते हैं। मैं क्या आप लोगों को सजेशन दे सकता हूँ कि आप लोग पहले शुरू में जब स्टार्ट कीजिएगा तो ज़्यादा वो तेज़ करने की कोशिश मत कीजिएगा। ऐसे नहीं तो तेज़ में क्या होता है ना, हाथ काँपने लगता है, फिर वो दिक्कत होने लगती है। आप शुरू से पहले 2-3 लाइन आराम से टाइप कीजिएगा। बहुत टाइम होते हैं 10 मिनट, अगर आप प्रैक्टिस किए होंगे, और फिर उसके बाद फ्लो में आपका आराम से होने लगेगा। ठीक है, और नर्वस नहीं होना है। नर्वस होंगे तो फिर सब टाइपिंग आपका ख़राब हो जाएगा। बस इतना याद रखना है। चलिए, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा।